नमस्ते, मैं हूं डॉक्टर प्राची। आज हम बात करेंगे टिनाइटिस के बारे में। टिनाइटिस क्या है? टिनाइटिस कान में सुनाई देने वाली आवाज़ जैसे कुकर की सीटी या हवा की आवाज़ या फिर घंटी बजना, इन सबको टिनाइटिस कहते हैं। लगभग 15% लोगों को ये आवाज़ अपनी लाइफ टाइम में कभी ना कभी सुनाई देती है। दो टाइप के टिनाइटिस होते हैं, एक है सब्जेक्टिव, एक है ऑब्जेक्टिव। सब्जेक्टिव टिनाइटिस का मतलब है जो पेशेंट को स्वयं सुनाई दे रहा है, बाहर वाले को उसका कोई परसेप्शन नहीं है। ऑब्जेक्टिव टिनाइटिस जो कि डॉक्टर या साथ वाला पर्सन भी जिसको परसीव कर सकता है। टिनाइटिस किन कारणों से होता है? टिनाइटिस के बहुत सारे कारण हैं, जिनके अंदर एक्सटर्नल ईयर से लेकर इंटरनल ईयर तक कोई भी कॉज हो सकता है। कान के अंदर बाहर की तरफ वैक्स पड़े होना, बाहर की तरफ इन्फेक्शन होना, पर्दे में छेद होना, कान की हड्डियों का गलना, कान की हड्डियों का फिक्स हो जाना जैसे ऑटोस्क्लेरोसिस, कान के अंदर पानी का इकट्ठा होना। जब हमें नाक में एलर्जी होती है तो कान से नाक में एक ट्यूब जाती है जिसको हम यूस्टेशियन ट्यूब बोलते हैं, और ये ब्लॉक होने की वजह से कान के अंदर पानी आ जाता है। जो ये सारे कारण हैं ये काफ़ी हद तक ट्रीटेबल कारण हैं और इनका इलाज डॉक्टर के पास है। मोस्ट कॉमन कारण जो टिनाइटिस कॉज करता है वो है इनर ईयर का प्रॉब्लम। इनर ईयर का प्रॉब्लम मतलब जो सुनने की नस है उसकी कमजोरी होना। सुनने की नस की कमजोरी बहुत सारे कारणों से हो सकती है। यदि आपको ऐसी कोई दवाइयाँ लगी हों जिनसे सुनने की नस कमजोर होती है, या आप ऐसी जगह काम करते हैं जहाँ पे बहुत शोर रहता है, आप रिक्रिएशन के लिए, अपने शौक के लिए या फिर अपने काम के लिए बहुत तेज़ म्यूज़िक सुनते हो या बहुत तेज़ आवाज़ में रहते हैं, तो उसके कारण भी सुनने की नस कमज़ोर होती है। अगर आपको टिनाइटिस है तो आप अपने ईएनटी डॉक्टर से मिलें। वो आपका कान एग्जामिन करके देखेंगे कि कान के अंदर कहीं वैक्स तो नहीं है, पर्दे में छेद तो नहीं है, या ऐसा और कोई ट्रीटेबल कॉज तो नहीं है। जब डॉक्टर ने एग्जामिन कर लिया होगा तो हो सकता है फिर ऑडियोमेट्री करी जाए, ये देखने के लिए कि सुनाई की नस में कोई कमज़ोरी तो नहीं है, कोई स्पेसिफिक फ्रिक्वेंसी में कमज़ोरी तो नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया कि ट्रीटेबल कॉजेज़ जो हैं उनका इलाज आपको ईएनटी डॉक्टर बता देंगे। अगर नस की कमज़ोरी है तो इसका कोई पक्का इलाज तो नहीं है, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें ट्राई करी जा सकती हैं जिसकी वजह से इसकी सिवियरिटी या ये आपको परेशान करना कम हो जाए। पहला तरीका जिसको हम बोलते हैं मास्किंग। इसके अंदर आपको बताया जाता है कि आप अपने आसपास ऐसी कोई चीज़ रखिए जो थोड़ी आवाज़ करती हो, जैसे हल्का सा फ़ैन चला लीजिए या फिर हल्का सा रेडियो चला लीजिए। सर्दी के मौसम में हल्का सा ब्लोअर चला लीजिए, तो उसकी जो कांस्टेंट नॉइज़ है वो आपके कान की नॉइज़ को मास्क कर देता है और वो धीरे धीरे करके आपको परेशान करना बंद कर देता है। वाइट नॉइज़ या पिंक नॉइज़ थेरेपी भी इसमें इस्तेमाल होती है। बहुत सारे ऐप्स अवेलेबल हैं जो कि आप डाउनलोड करके आप इसको वाइट नॉइज़ थेरेपी या पिंक नॉइज़ थेरेपी की तरह यूज़ कर सकते हैं। आप दिन में इसको आधा घंटा सुने तो आपके ब्रेन को ये परसीव होना बंद हो जाएगा कि आपको कुछ और भी कुकर की सीटी टाइप की आवाज़ें आ रही हैं। नंबर 2 इलाज, हियरिंग एड। हियरिंग एड इस्तेमाल करने से हियरिंग एड अपने आप में एक कुछ नॉइज़ जनरेट करता है, तो वो नॉइज़ जो है वो आपके अंदर से जो आवाज़ आ रही है उस आवाज़ को मास्क कर देता है और उसकी वजह से पेशेंट को ये परसेप्शन कम हो जाता है। लगभग 60% लोग जो हैं उनको इससे फ़ायदा होता है। नंबर 3 हैबिचुएशन। हमको इस आवाज़ से क्या प्रॉब्लम है? हमारे दिमाग के अंदर एक सेंटर होता है लिम्बिक सिस्टम, जो कि हमें कोई भी स्थिति में अगर हमें को रिस्पॉन्स देना है, हमको स्ट्रेस पैदा करना है, तो लिम्बिक सिस्टम इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो न्यूरो मॉड्यूलेशन के द्वारा धीरे धीरे करके आपके दिमाग को इससे जो स्ट्रेस हो रहा है वह कम हो जाता है। इसके लिए भी बहुत सारे ऐप्स अवेलेबल हैं कि आप इनको डाउनलोड करके आप इसको धीरे धीरे करके हैबिचुएट करके आप उसको स्ट्रेस लेना बंद करें। चौथा तरीका है रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस। बेसिकली ये हमको तभी प्रॉब्लम करता है जब हमको इसके कारण स्ट्रेस होता है। जब हम फ्री होते हैं, जब हम
अकेले होते हैं या हम शांत एनवायरनमेंट में होते हैं तभी टिनाइटस हमको परेशान करता है। जब हम दिन भर काम में बिजी होते हैं या अपना कोई काम कर रहे होते हैं या आसपास शोर होता है तब हमको ये परेशान नहीं करता है। तो कोशिश करें कि अपने आप को रिलैक्स करें योगा के थ्रू, मेडिटेशन के थ्रू, जिससे ये इसकी आपको जो स्ट्रेस है वो कम हो जाए। नंबर 5, इसकी दवाइयाँ भी अवेलेबल हैं, लेकिन दवाइयाँ इसका फुल प्रूफ इलाज नहीं है। दवाइयाँ कुछ हद तक इसकी सिवियरिटी कम करती हैं, लेकिन दवाइयों के बजाय आप इसका स्ट्रेस ना लें, आप इसको इग्नोर करना सीखें और इसके साथ जीना सीखें। आप अपने ENT डॉक्टर से मिलें, वो इसके बारे में आपको और जानकारी देंगे। थैंक यू।